मैं सच में खलनायक नहीं हूँ। हर सुबह चीख सुनता हूँ, गुस्सा झेलता हूँ, फिर भी समय पर दर्द उससे ज्यादा होता हूँ। हर सुबह सूरज को अंदर लाता हूँ, रोशनी चुभती है पर नई शुरुआत समय वही करती है। मुझे हर बार दोष मिलता है कि मैं छोड़ता नहीं। सच तो यह है कि मैं सिर्फ सुकून देता हूँ। गर्माहट मेरी आदत है, रोकना मेरा इरादा नहीं। नींद मीठी हो तो कसूर किसका? जब सब थके होते हैं तब मैं खड़ा होता हूँ। कड़वा सही पर असर सीधा दिमाग पर करता हूँ। नींद से जंग में मेरी हर घूंट हथियार है, जगाना मेरा स्टाइल है। मैं साइलेंट भी रहूं तो भी ताकतवर हूँ। अलार्म मेरा भी बजता है और स्नूज भी मैं ही झेलता हूँ। टेक्नोलॉजी हूँ पर नींद से लड़ाई मेरी भी पुरानी है।